Good morning, class 4th class. This is your English literature book. And today we will start chapter 10, Life Cycle of a Butterfly, written by Rehana Ali. It is a poem in which you learn the life cycle, the life process of a butterfly. There are four stages of a butterfly. The first stage is egg. Okay. Second is caterpillar or larva. Third stage is pupa means chrysalis. And the fourth complete package is a butterfly. In all these four stages, a butterfly completes its life cycle. Okay. In four stages complete jab ho jate hain, tab jaake ek butterfly ka birth hota hai. Okay. Ek perfect complete butterfly banti hai. एक सबसे पहले वो एग के रूप में होती है, फिर वो चेंज होती है तो कैटरपिलर मीन्स लार्वा होती बनती है, फिर उसका बॉडी चेंज होता है, प्रोसेस चेंज होता है, फिर वो प्यूपा क्रिसलेस, प्यूपा मीन्स क्रिसलेस, ओके, फिर क्रिसलेस के रूप में चेंज होती है. उसके बाद वो जब बॉडी चेंज होती है तो वो कंप्लीट बटरफ्लाई बनती है. ओके. In this chapter, we will read about the way a caterpillar changes into a beautiful butterfly. Okay? Practice using the past and future tenses. Understand word stress in a sentence. Have you seen a caterpillar with its body covered in tiny thorns? So, class, here the poetess is asking you a question that have you ever seen a caterpillar? क्या आपने कभी किसी कैटरपिलर को देखा है? With its body covered in tiny thorns. अब जब वो बटरफ्लाई कैटरपिलर के स्टेज में होती है तो उसकी बॉडी ना वो एकदम कवर्ड रहती है, जो ऊपरी उसकी परत होती है उससे वो कवर्ड रहती है. ठीक. Did you ever wonder how the worm changes into the pretty insect? क्या आपने कभी सोचा है कि कैसे, अब ये देखो ये फोर्थ स्टेज है ना, स्टार्टिंग स्टेज ये है, और कैसे चेंज होते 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 एक ब्यूटीफुल प्रिटी सी बटरफ्लाई बन जाती है. तो क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा है? विच इज वन ऑफ द वंडर्स ऑफ नेचर. ओके. दिस इज अ मैजिकल पोयम. हाउ अ कैटरपिलर चेंजेस इनटू अ ब्यूटीफुल बटरफ्लाई विच इज वन ऑफ द वंडर्स ऑफ नेचर. ओके. सो फ्रॉम हियर द पोयम स्टार्टेड. अ लिटिल कैटरपिलर crunched and munched all day on tendrils, leaves and tiny birds and all that came her way. So here the poet is saying to you that the second stage of a butterfly, which is caterpillar. So a little caterpillar eats small, thin and soft stems and leaves and also buds of a flower. All that came her way. Is लाइन्स में जो पोएटर्स है वो क्या कह रहे हैं आपसे कि जो कैटरपिलर की जो बटरफ्लाई की जो सेकंड स्टेज है कैटरपिलर, तो वो जब वो कैटरपिलर के स्टेज में रहती हैं तो वो हमेशा मुलायम जो पत्तियां होती हैं, डंठलें होती हैं या फूल हुए, उन चीजों को खाता है. ठीक. उसके रास्ते में जो भी चीज मिलता है, जो भी उसको दिखा, वो चीज वो खाता है. ओके. कौन? बटरफ्लाई. ओके. कैटरपिलर. And when she was quite filled up, she just went off to sleep. She wove a cozy cocoon and slid into it deep. And while this little larva was lost in her dream world, a miracle was taking place in the chrysalis where she lay curled. Here the poetess is saying to you that when the caterpillar eating finished, okay, when it's eating or food finished and its stomach is filled, totally fulfilled, she goes to sleep. It also wove a comfortable cocoon for itself. And after some time, this little larva changes into a third stage, which is chrysalis. Okay. Caterpillar is the second stage and chrysalis is the third stage. यहाँ पे जो पोएटेस है वो आपसे क्या कह रही है कि वो दिन भर जो भी उसके रास्ते में आता है, मुलायम पत्तियां या डंठलें या फूल कलियां खाते हैं ना, खाने के बाद जब उसका पेट भर जाता है तो वो सो जाता है. ठीक. और वो एक
मुलायम, कोजी मीन्स मुलायम कंफर्टेबल, कोकून भी तैयार करता है, कोकून मीन्स सिल्की केस विच द लार्वा मेक्स, ओके, एक तरह का मुलायम धागा अपने लिए वो रेडी करता है, ठीक। और उसके बाद क्या होता है, मैजिक होता है, मैजिक ऑफ वंडर, ओके, वंडर्स ऑफ नेचर, नेचर का जो मैजिक है वो होता है। और ये जो सेकेंड स्टेप से वो थर्ड स्टेप में चेंज हो जाता है, ठीक। एक जादू होता है, भगवान का जादू, प्रकृति का जादू, ठीक, जिससे कि वो कैटरपिलर अपने नेक्स्ट स्टेज विच इज क्रिसलस में चेंज हो जाता है। नेक्स्ट पैरा, आर लिटिल रोली पोली फ्रेंड वॉज ग्रोइंग अ कर्वी शेप, स्लेंडर लेग्स एंड फीलर्स एंड ब्यूटिफुल विंग्स टू ड्रैप। सो दिस इज द थर्ड स्टेज ऑफ अ बटरफ्लाई क्रिसलस, इन विच वेन द कैटरपिलर ईटिंग, सॉरी, आफ्टर कन्वर्ट इन टू द थर्ड स्टेज विच इज क्रिसलस मीन्स प्यूपा, इट इज इन द कर्ली शेप। व्हाट इज द शेप? इज कर्वी शेप, कर्वी मीन्स कर्ली, ओके। इट्स लेग्स आर थिन एंड ब्यूटिफुल एंड इट्स बॉडी इज कवर्ड विथ इट्स ब्यूटिफुल विंग्स, ओके। यहाँ पे क्या हो रहा है, नेक्स्ट स्टेज में आ गए, विच इज क्रिसलस, क्रिसलस स्टेज में आ गए। उसके बाद ये जो क्रिसलस स्टेज में आने के बाद जो बटरफ्लाई है उसका जो शेप है वो कैसी कर्ली है, ठीक, और उसकी बॉडी का जो पैर है, लेग्स है, वो पतले दुबले से हैं, ओके। और क्या है, फीलर, फीलर्स मीन्स लॉन्ग वायरी पार्ट्स ऑन द हेड्स ऑफ इंसेक्ट, जो इंसेक्ट के किसी के इंसेक्ट के ऊपर एंटीना जैसा होता है ना, ऐसे ऐसे बटरफ्लाई में भी होता है ना, पतला सा एक एंटीना तो लगा रहता है, सो वो भी पतले पतले हैं, और वो ब्यूटी बटरफ्लाई खूब सुंदर से दिख रही है, उसकी बॉडी विंग से, उसके सुंदर से विंग से कवर्ड है। नेक्स्ट, हर नाउ स्लिम एंड स्लेंडर बॉडी वेटेड अंटिल द टाइम वॉज राइट फॉर हर टू रिगल फ्रॉम द रैप एंड फेस द डे लाइट ब्राइट। हियर द पोएटिस इज सेइंग यू दैट नाउ हर हर स्लिम एंड थिन बॉडी वेट्स फॉर द नेक्स्ट स्टेज एंड द टाइम कम एंड इट्स बॉडी ट्विस्टिंग एंड टर्निंग टू सी दिस ब्यूटिफुल लाइट ऑफ डे, ओके। अब वो क्रिसलस से वो आगे बढ़ रही है जिसमें अब वो बटरफ्लाई बनने वाली है, उसकी पतली दुबली जो बॉडी है, स्लिम एंड स्लेंडर, पतली दुबली जो बॉडी है वो उसका रेडी हो गया नेक्स्ट स्टेज में आने के लिए, ठीक। और इस सुंदर से वर्ल्ड को, इस सुंदर से दिन को, ब्राइटनेस को देखने के लिए वो एकदम रेडी है, ओके। सो नेक्स्ट लाइन इज, फॉर जस्ट अ टाइनी मोमेंट सी वेटेड पॉइज्ड टू फ्लाई एंड व्हेन हर ब्यूटिफुल विंग्स हैड ड्राइड सी सेल्ड इनटू द स्काई। नाउ आफ्टर अ मोमेंट, आफ्टर सम टाइम इट इज ऑल रेडी टू फ्लाई, ओके। इन दिस स्टेज सी कम्स इनटू द कंप्लीट एंड परफेक्ट बॉडी लाइक अ मीन्स कंप्लीट बटरफ्लाई, ओके। नाउ she is totally ready to fly and see this beautiful world and after some time she sail means fly in the sky. अब क्लास यहाँ पे जो बटरफ्लाई टोटल अपने परफेक्ट स्टेज पे आ गई, पूरी कंप्लीट बटरफ्लाई बन गई है, ठीक। अब वो ना एकदम उड़ने के लिए एकदम रेडी है, तैयार है कि वो अब ज्यादा वेट नहीं कर सकती है। उसके जो when her beautiful wings had dried, उसके जो विंग्स हैं रेडी हो गए हैं उड़ने के लिए, विंग्स के मैं सुना उड़ेगी वो, तो उसके विंग्स रेडी हो गए, एकदम खूब सुंदर लग रही है वो देखने में, और इस सुंदर से आकाश में वो उड़ने के लिए रेडी है, ओके। नेक्स्ट, अ ब्लर ऑफ कलर वार्म एंड ब्राइट अ डेंटी रेनबो ड्रॉप सी सैंग एंड डांस ऑल थ्रू द डे फ्रॉम फ्लावर टू फ्लावर सी हॉप्ड। हियर द पोएट इज सेइंग टू यू व्हेन द लिटिल कैटरपिलर कम टू इट्स fourth stage which is a butterfly, its body is light to see and its body is beautiful, look like a rainbow, okay, and then she starts singing, dancing, moving here and there, okay, from jumping from one flower to another flower through all the tree, take class jab wo pure butterfly ban jati hain तो वो क्या कर रही है, एकदम रेडी है पूरे सुंदर से वर्ल्ड में
घूमने के लिए, दुनिया को देखने के लिए, ठीक। और उसकी बॉडी ना इतनी सुंदर लग रही है, जैसे रेनबो होता है ना कलरफुल 7 कलर्स का, तो वैसे ही जब आप उसको बटरफ्लाई को देख रहे हो तो एकदम वो रेनबो की तरह लग रही है, ठीक। और वो क्या कहीं इधर उधर घूम रही है, नाच रही है, गा रही है, ठीक, पूरा दिन भर एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर जा रही है, कूद रही है, घूम रही है, ठीक। तो वो पूरा इंजॉय कर रही है, टोटल अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही है, ठीक। उस दुनिया को वो देख के बहुत खुश है। द हैप्पी लिटिल बटरफ्लाई सून बिल्ट अ होम अगेन एंड ऑन अ लीव शी लेड हर एग्स, अ न्यू लाइफ दस बिगेन। हियर द पोएटेस इज सेइंग टू यू दैट व्हेन द कैटरपिलर कम्स टू इट्स कंप्लीट शेप, मीन्स अ परफेक्ट कंप्लीट बटरफ्लाई, इट इज सो हैप्पी एंड देन इट मेक्स इट्स ओन होम एंड देन सी गिव्स हर एग्स ऑन अ लीव एंड दैट्स हाउ अ न्यू लाइफ रेडी टू कम। यहाँ पे पोएटेस क्या करें आपसे क्लास, कि जो बटरफ्लाई है जो पूरे इस वर्ल्ड में घूम रही है, पूरी दुनिया सुंदर दुनिया को देख रही है, इधर कभी इस फूल पे कभी उस फूल पे, तो ये सब मस्ती करके बहुत खुश है, ठीक। उसके बाद वो खुद का अपना एक घर बनाए, सोन बिल्ट अ होम अगेन, फिर वो अपना खुद का एक घर बनाती है, ठीक। एंड ऑन अ लीव सी लेड हर एग्स, और एक लीव्स पर अपने अंडे देती है, और इस तरीके से फिर से जो लाइफ प्रोसेस है, लाइफ साइकिल, वो फिर से स्टार्ट हो जाती है, जो कि स्टार्टिंग में एक कैटरपिलर थी है, फिर वो क्रिसलस बने, फिर जाके वो बटरफ्लाई बने, फिर उसके बाद उसने अपना घर बनाया और पत्ती पे अंडे दिए, अंडे से वो फिर लाइफ साइकिल फिर स्टार्ट हो गई। सो फ्रॉम अ कैटरपिलर टू अ प्रिटी बटरफ्लाई, लाइफ स्प्रिंग्स इट्स ओन सरप्राइजेस बट सी कीप्स ऑन फ्लाइंग हाई। ओके, दिस इज द लाइफ साइकिल, लाइफ प्रोसेस ऑफ अ बटरफ्लाई बर्थ। इट स्टार्ट्स फ्रॉम अ लिटिल कैटरपिलर to a beautiful and perfect butterfly, and this is the wonders of life, which has many types of surprises for us, but it does not care about anything, and flying carelessly happily in this open sky and beautiful world. Class, यहाँ पे जो पढ़ते हैं क्या करें कि जब वो उसकी life कैसे start हुई, caterpillar से start हुई थी ना, अब जाके वो पूरी complete butterfly बन गई है और वो एकदम बहुत खुश है। और ये है ना, ये जो लाइफ साइकिल या सरप्राइज कहो, ये लाइफ का हमेशा चलता रहता है, और ये जो बटरफ्लाई वो किसी चीज की परवाह नहीं कर रही है, वो हैप्पीली एकदम फ्रीली पूरे वर्ल्ड में घूम रही है, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही है। सो नाउ हियर द पोएम इज कंप्लीटेड, होप यू ऑल एंजॉयड वेरी मच। ओके, सो थैंक यू।